अब्बा की तरह मुझ में है सच कहने की आदत, सो झूठ से हर बार कई बार लड़ी हूँ। जिस शख्स ने खुर्चा है मेरा नाम जबीं से, नीलम की तरह उसकी हथेली में जड़ी हूँ। यकायक चारों तरफ से फायरिंग की आवाजें आने लगी। राहगीर चलते चलते मुंजमद हो गया। सब लोग पनाह लेने को इधर उधर भागने लगे। सड़क पल भर में सुनसान हो गई। हम वतन एक दूसरे पर गोलियां बरसा रहे थे। एक ग्रुप उन लोगों का था जो पाकिस्तान में रिहाइश रखने, पाकिस्तान में पैदा होने, उससे ज़िंदगी हासिल करने के बावजूद खुद को पाकिस्तानी कहलवाना पसंद नहीं करते। दूसरा ग्रुप उन लोगों का था जो चाहते थे कि वो अपनी इस सोच को बदल डालें, तासुब के बजाय मोहब्बत का रवैया अख्तियार करें, अपनी शनाख्त के हवाले को इज्जत बख्शें। गोली कब जानती है कि कौन क्या चाहता है, किसका मौक़िफ़ क्या है, सही है या गलत। उसे तो बस खोपड़ी छेद डालने और सीना चीर देने का हुनर आता है। कितने ही बरस गुजरे, उरूसुल बिलाद की मांग में खून का सिंदूर खुश्क होकर जम चुका था और कोई उसे उसका सुहाग वापस दिलाने में दिलचस्पी नहीं रखता। और जो लोग ये खूनी खेल खेलते चले जा रहे हैं, उन्हें कौन बताए कि खून बहाने या बहने की चीज़ नहीं है। उसे बहाने लगो तो ज़मीन से जख्मों और कांटों की फसल फूट निकलती है। उसे पीने लगो तो तन मन में आग लग जाती है। रूह की प्यास जारी और सारी रहने वाली एक अबदी प्यास में तब्दील हो जाती है। गोलियों की बौछार से खौफजदा राहगीर एक आड़ में हो गया, मगर ये देखकर उसका खून खुश्क हो गया कि नीले रंग की सूती यूनिफॉर्म पहने, काले बालों में सुर्ख रिबन की चोटियां गूंधे, गुलाब का एक तरोताज़ा फूल गले में बस्ता लटकाए सड़क पार कर रहा था। उसको क्या खबर उसका हर उठने वाला कदम उसे किस खाजार और किस कारजार की तरफ धकेल रहा है। शहर के फूलों और सब्जे को पानी देने वाले म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के ट्रक ड्राइवर ने चारों तरफ तड़ तड़ बरसती गोलियां देखकर एक जोरदार ब्रेक लगाई और बिजली की सी तेजी के साथ अपनी जान बचाने को किसी कोने की तलाश में भाग खड़ा हुआ। उसने ब्रेक लगाते हुए सड़क की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया था। सड़क के बीचों बीच अचानक आने वाले फूल के लिए रुकने की उसे हरगिज फुर्सत न थी। वो उस वक्त अपनी जान बचाता या सड़क की तरफ देखता। ऐ काश, काश मैं इस बच्चे को जाकर देख सकूं, शायद उसमें सांस का कोई सुर अभी बाकी हो। उसने ट्रक के पहियों के बीच कुछ मसली हुई पत्तियों की तरफ देखकर कर्ब से सोचा, या अल्लाह रहम कर। एक नन्हा सा बाजू पहियों के दरमियान से बाहर को झांक रहा था। राहगीर ने एक ट्रैफिक सिपाही को तेजी से उस मसले हुए फूल की तरफ जाते देखकर सुख का सांस लिया। ओह खुदाया, तेरा शुक्र है। सोच के आजार में मुब्तला राहगीर दुआएं मांगने लगा। चलो शुक्र है, किसी में तो अभी इंसानियत की रमक बाकी है। शायद रहमत का ये फरिश्ता इस बच्चे को बचा सके। सिपाही ने ट्रक के नीचे घुसकर झांका। फूल बेजान लगता था। उसने बाहर झांकते हुए बाजू को थामा। नन्हा सा बेजान बाजू लुढ़क गया। सिपाही ने बाजू को जल्दी जल्दी टटोला और उस पर बंधी नन्ही सी प्यारी सी घड़ी उतार कर अपनी जेब में डाल ली। राहगीर के सीने से निकली हुई बेआवाज चीख के शोर से आसमान में छेद हो गया। चूल्हे कोल खलोती जद मैं चूल्हा बालन लगी,
तीली तीली बाली मैं पर तीली कोई ना लगी। एक तीली दा तीला ही नहीं सी, अगला वंडा हिला ही नहीं सी। दूजी दा मसाला ऐना नाकस ते कमजोर, अग बलन दा नाना लिता लाया किन्ना जोर। गल ते है बड़ी निक्की जे, पर मैनू है कल पाए। चंगी माचिस मेरे देश विच क्यों ना कोई बढ़ाए। टिड पाड़न ते धरती साड़न, मां दी ठंडी गोद उजाड़न। इन्ने आला ते बेनुक्से बम किवें बन जांदे ने। पहली बारी ही रगड़ो ते झटपट क्यों फट जांदे ने। अग दा मींह वसांदे ने। इन्नी तरक्की मेरे देश ने किंज कर ली है, सोची पई। पानी पियो खरीद के, पाओ कलेजे ठंड। लो विकदा मुफ्तो मुफ्त, लाल रंग दी वंड। आया जमाना जिथे जूंदे बंदे दा कोई मोल नहीं। साडा दुख तू फोल नहीं, जिंद तू साडी रोल नहीं। ऐ दुनिया ते गोल नहीं। तिक्के बोटी 1000 रुपया, प्लेट मंगाओ रज रज खाओ। टिड परो ते मौज उड़ाओ। लाशां डेगो सज्जे खब्बे, उन्हां दा कोई तोल नहीं। साडा दुख तू फोल नहीं, ऐ दुनिया ते गोल नहीं। खैर जबर ते नफरत परियां, शुक्रा मारो बड़का लाओ। गाला कटो गोली चलाओ, ठा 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 बई वाह वाह वाह। जोर दी हसो हा हा हा। प्यार दा कोई बोल नहीं, साडा दुख तू बोल नहीं। ऐ दुनिया ते गोल नहीं। लोकी आखन दुनिया लगदी, सोहनी ते दिलदार बड़ी। फुल खिड़न ते धरती हसे, हर कोई इत्थे हसे बसे। फेर क्यों लगदी डूंगी चिब्बी, राज डूंगा खोल नहीं। क्यों है दुनिया गोल नहीं। बूटे लाए पानी दिते, फल फुल आए खाधे पीते। रोले रप्पे खेड़ा मेले, इश्क मोहब्बत प्यार दे वेले। अज हुण कुछ भी कोल नहीं। साडा दुख तो कोल नहीं। क्यों है दुनिया गोल नहीं। अज अखबार जो आया, नस के फड़िया, बह के पढ़िया। फोलिया वर्का वर्का, जी नू लगा सी तड़का। सब खबरां सन, दिल मेरा किसे टाया सी, ऐ खबर न सी। अदब सियासत टीवी फिल्म, सबदा सी अज़कार। बड़े बड़े इश्तिहार, मॉडल दी तशहीर, सड़कां दी तस्वीर, लीडर दी तकरीर। राजे बड़े फकीर, गंडासे फुल बरूद, सब कुछ सी मौजूद। रब मेरा कल बेकार होया, दिल मेरा कल किन्ना रोया। खबर न सी। सच कहंदे ने दहशतगर्दी दी सब खबरां छपदियां नहीं।
कहानी लिखते लिखते खुद फसाना बन गई हूँ मैं, ज़माने भर की तोहमत का निशाना बन गई हूँ मैं। बहुत से काम करना चाहती हूँ मैं, जीना और मरना चाहती हूँ। फाइव स्टार होटल में मुनक्किदा कॉन्फ्रेंस के शुरका गुफ्तगू में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे। मौजू था ही इतना दिलचस्प कि उस पर जितनी भी बहस की जाए कम थी। बड़े बड़े आलिम दीन, दानिश्वर, माहिर नफ्सियात और माहिर तालीम सर जोड़े बैठे थे कि इंसान का बातिन कैसे मालूम किया जाए। कोई कह रहा था इंसान के मुआशरती पस मंजर से इस बात का तायुन किया जा सकता है। किसी का ख्याल था फर्द की मजहबी उठान देखने से कुछ न कुछ अंदाजा हो सकता है। एक स्पीकर का ख्याल था कि सिर्फ लाई डिटेक्टर टेस्ट यानी झूठ पकड़ने वाले आले से ही काबिल एतमाद नताइज हासिल किए जा सकते हैं। एक इसरार कर रहा था कि खौफ इंसान के अंदर से हकीकत बाहर खींच लाता है। मगर किसी भी नुक्ते पर इत्तफाक राय नहीं हो रहा था। प्रोफेसर हाशिर और मौलाना तौनसी भी आपस में इस मसले पर बार बार उलझ रहे थे। लंच का इंतजाम एक पुरफजा रेस्ट हाउस में किया गया था। सब लोग अपनी अपनी गाड़ियों में वहां पहुंचे एक पुरतकल्लुफ जोहराने से लुत्फ अंदोज होने लगे। दौराने दुआम भी आपस में इसी मौजू पर तबादला ख्याल जारी रहा। लंच के बाद आखिरी सेशन था जिसे अटेंड करने के लिए सब दोबारा होटल की जानिब चल दिए। इस सेमिनार में मुल्क की क्रीम मदऊ थी, इसलिए सिक्योरिटी के इंतजामात काफी सख्त थे। मेन गेट में दाखिल होने से पहले ही एक आहनी रुकावट आपकी गाड़ी को रोकती थी। सिक्योरिटी गार्ड्स लपक कर आगे बढ़ते, गाड़ी को ऊपर नीचे अंदर बाहर हर तरह से चेक करते, तब कहीं अंदर जाने का इज़्न मिलता। प्रोफेसर हाशिर और मौलाना तौनसी की गाड़ी आहनी डंडे के पास आई तो खिलाफ तवक्को गार्ड ने उन्हें हाथ के इशारे से बगैर रुके आगे बढ़ जाने को कहा। वो अंदर तो चले गए, मगर प्रोफेसर हाशिर की उसूल परस्ती ने उन्हें कुछ हैरान सा कर दिया और वो गार्ड से उतरकर पूछने लगी, भाई तुमने हमारी गाड़ी को बिना चेकिंग क्यों अंदर जाने दिया? क्या पता हमारे पास कोई काबिल एतराज चीज मौजूद हो। गार्ड ने पल भर को प्रोफेसर साहब को देखा और फिर नीचे नजरें किए मुस्कुराकर एतमाद से बोला, साहब जी हमें तो चेहरा देखकर ही बंदे के अंदर का पता चल जाता है, आप जाएं, कोई बात नहीं। ताने बाने में उलझी जाले बुनती हूँ, मकड़ी जैसी लगती हो खुद से सुनती हूँ। ये तालाब भी कहता है जिसके भीतर अक्स मेरा छुप रहता है। असल में मैं एक तितली हूँ, गुल को ढूंढने निकली हूँ। चहकते महकते खुशनुमा गुल, रंग बरंगे ताजा नर्म और खिले खिले। सुबह सवेरे शबनम जिनसे गले मिले। मैं सचमुच की तितली हूँ, मतवाली आजादी की प्यारी सी शहजादी सी। इधर से उधर को उड़ने फिरने गुनगुनाने वाली, हाथ न आने वाली। जिंदगी से भरपूर, आरज़ू से चूर, मोहब्बत से मखमूर। तितली
तितली ही तो थी जब मैंने जन्म लिया, आगाज़े सफर किया, परों को अपने हौले हौले फड़फड़ाया, आजमाया, कितने रंग झड़े थे मुझसे, आज मगर हूँ जकड़ी हुई, तितली से मकड़ी हुई, जगरातों से सुकड़ी हुई। अब तालाब भी मुझसे कुछ कतराने लगा है, अक्स मेरा ही मुझसे डर के छुपने लगा है। एक कंकर जो गिरा तो सब कुछ बदल गया, जीवन के भंवर का चक्कर ऐसा चला। चुपके से मुझे निगल गया, कहाँ से आई ये बदसूरत सी मकड़ी, जाले के जो बीचों बीच फंसी बैठी। अब्बा की तरह मुझ में है सच कहने की आदत, सो झूठ से हर बार कई बार लड़ी हूँ। जिस शख्स ने खुर्चा है मेरा नाम जबी से, नीलम की तरह उसकी हथेली में जड़ी हूँ। लाल सूहा जोड़ा उसके तन पे था, माथे को सस्ते पीतल से दागा गया तो धुआं उठा। आंसू बह रहे थे हैरानी भरी आंखों से, कोमल गले से निकलते थे खौफ में लिथड़े हुए सुर। ना वो कोई महविश थी ना एक हसीन अप्सरा, अभी तो वो औरत भी ना बन पाई थी। एक गुड्डी गुड़ियां पटोले खेलती हुई, जिंदगी के कीड़े काड़े को टापती तो वो सांप बनकर उससे लिपट जाता। उसने कभी स्कूल देखा था ना किताबें। मंडी में लग चुकी थी उसकी बकारत की बोली। सियासी ऐवानों में जोर शोर से उसकी तकदीर के फैसले जारी थे। सांड बकरी की सवारी की कीमत अदा करके मुतमईन था। कच्चे गोश्त का लोथड़ा चबाने को दांत तेज हुए तो मुंह में पानी भर आया। खुदगर्जी का गलीज पानी किसी धड़ के गटर में उबल और उछल रहा था। अजब रस्म चलती है शादी की, बर्बादी की, जिसमें ना होती है गुलों की सेज, न मखमली बिछोने, न मोहब्बतों की महक। सिर्फ होते हैं बेवपार। अजब दौर है कि इसमें हम जैसों को उजली निखरी नज़में लिखने का हुनर भूल गया। ना रही है कलम में सकत और तखय्युल में हुस्न परवाज़। ये बदसूरती की एक नज़्म है। कहानी लिखते लिखते खुद फसाना बन गई हूँ मैं, ज़माने भर की तोहमत का निशाना बन गई हूँ मैं। महकते सुर्ख आंचल में कहाँ से सांप आ निकला। खुद अपनी मौत का रंगी बहाना बन गई हूँ मैं।
न दिल में चांद खिलता है, उठे मद्दो जज़र कोई। गई दीवानगी गुजरा जमाना, बन गई हूँ मैं। वो सोते में मचलता है, शिकन बिस्तर की कहती है कि यादों में बसा सपना सुहाना, बन गई हूँ मैं। समझती थी रहूंगी मैं जवां बच्चों की संगत में, वो कब के चल दिए किस्सा पुराना, बन गई हूँ मैं थी मजबूत जैसे एक किला हो, ठोस और जामिद। उड़े तायर तो वीरां आशियाना, बन गई हूँ मैं। बहुत ताज़ीम मिलती है मुझे, पर बिन मोहब्बत के सुरीला नगमा थी कौमी तराना, बन गई हूँ मैं। मोहब्बतों के नाच घर में नाचते थे दो बशर, थाम कर हाथों में हाथ पैर उठते साथ साथ। एक हसीना फूल सी, एक दीवाना शोख सा, जिंदगी के वॉल्ट्स की धुन बज रही थी शान से, कितनी आन बान से, एक अजब गयान से। कैसी थी मधुर मधुर, उड़ रहे थे 400 अनगिनत गुलाबी सुर, थिरकते थे दो बदन मचलते बन में हिरन। बस था एक दीवानापन, दम बदम कदम कदम, हो रहा था जन्नतों में रूह का हसी मिलन। अब नहीं था कोई गम, डोलते और नाचते थे ऐसे सतहे आब पर। धीरे धीरे महवे रक्स जैसे हो दो हंसराज, पुरवकारो हमनवा, इख्तियार ही कहाँ था अब दिले बेताब पर। इश्क की थी लालियां एक रुखे महताब पर, इतने वो करीब थे जैसे हो बस एक वजूद, माँ सिवा उन दोनों के कोई न हो वहाँ मौजूद। डालकर बाजू कमर में खींचता जब प्यार से, वो भी रोक लेती सांस देख कर दुलार से। कुर्बतें थी बेपनाह, फासला कोई न था, प्यार का बिफरा समंदर हर सू ठाठे मारता। खून में मचती धुमाल, इश्क का बहता सयाल, घूमती थी कायनात, झूमता था पात पात। रक्स रूर अंगेज था, फूल की मानिंद शगुफ्ता, एक दिले नौखेज था। दोनों एक दूजे के बस होते गए और हो गए, लय के जादू में वो दोनों गुम हुए और खो गए। फिर अचानक थम गया म्यूजिक, खुली आंखें, शहर टूटा तो जाने क्या हुआ। हाथ लड़की का दीवाने हाथ से छूटा तो जाने क्या हुआ। तोड़कर बाहों का दिलकश और रेशम सा हिसार, झटक के मासूम सी गुड़िया सिफत लड़की का प्यार। एक नई हम रक्स की जानिब बढ़ता गया, एक बगोला सा उठा और पार्टनर बदल गया। रक्स जां जारी रहा, सहर भी तारी रहा, कुछ पता भी ना चला क्या हुआ और क्यों हुआ। उस हसीना को वहीं पर कर्नों तक रुकना पड़ा, पाबगिल बेहिसो हरकत वो वहीं खड़ी रही। बेकल इज़्तिराब में एक टूटे ख्वाब में जम के पत्थर हो गई, खड़ी खड़ी वो सो गई।
जिंदगी ए जिंदगी, एक बात तो सुन, पल भर तो ठहर। क्या इतनी मोहलत देगी तू, ऐसी सहूलत देगी तू? वो सारे कपड़े पहन लूं मैं जो अलमारी में लटके हैं। वो सारे सोने सैंडल पांव में डाल के छम छम रक्स करूं जो मैंने जमा किए रखे हैं। वो सारी किताबें पढ़ डालूं जो अलमारी की शेल्फों में मेरे लम्स की चाह में जीती है। इस कायनात में बिखरे हुए सब सात स्वरों को मैं अपने अंदर भर लूं। गीत बनूं, संगीत बनूं, तोड़ने वाली रीत बनूं। नाचूं गाऊं, एक जश्न मनाऊं। हर उस नदिया से घूंट भरूं जो प्रीत नगर में बहती है। हर उस गुल की खुशबू सूंघूं जो मन आंगन में खिलता है। कब कोई किसी को मिलता है, अपने प्रेमी से मिल पाऊं जो सपने में ही आता है। मैं प्यार करूं, 100 बार करूं, तन मन उस पर वार करूं, सुंदर ये संसार करूं। जिंदगी ए जिंदगी, एक पल तो ठहर, सुनती ही नहीं, तू तो भागी जाती है, पास मेरे ना आती है। शरीर चिड़ियो, दीवानी चिड़ियो, सुनो मुझे एक गिला है तुमसे। सुबह सवेरे मुंह अंधेरे, खिड़कियों पर तुम्हारी दस्तक, तुम्हारी बकबक। है गुल मचाती, मुझे जगाती, बड़ा सताती। भोली चिड़ियों, ये तुम न जानो, तुम न मानो, मैं रात मुश्किल से सो सकी थी। उदासियों के समंदरों में कितने तकिए भिगो चुकी थी। चले गए सब ही जाने वाले, डसे जुदाई के नाग काले। वीरान दिल को कोई क्या संभाले। मेरे रोज शब हो गए कितने खाली, ये तुम न जानो, तुम न मानो। दीवानी चिड़ियों, सर फिरी हो, है चहचहाना अगर जरूरी, नई सुबह की नवीद लाओ। मिलन न मंगाओ, है घर जगाना तुम्हें जरूरी, मेरे भाग मुद्दत से सो रहे हैं, उन्हें जगाओ, ना गुल मचाओ। घरों को अपने तुम अब लौट जाओ, बस अब सोने दो ना, शरीर चिड़ियों, दीवानी चिड़ियों। कहानी लिखते लिखते खुद फसाना बन गई हूँ मैं,
ज़माने भर की तोहमत का निशाना बन गई हूँ मैं। बहुत से काम करना चाहती हूँ मैं, जीना और मरना चाहती हूँ।